नमस्ते। गला खराब, खांसी, इसके लिए देखिए एक सरल उपाय। 1 चम्मच शहद, 1/4 चम्मच हल्दी, और 1 चुटकी काली मिर्च। अब तीनों को अच्छी तरह मिला लीजिए और इसको आप उंगली से मिलाएंगे तो और भी अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। अब इसको आप मिलाकर चाट चाट के खा लीजिए। दिन में 2 बार। अब देखेंगे कुछ ही दिन में आपकी खांसी और गला खराब एकदम ठीक। करके देखिए। अगर आपको फ़ायदा हुआ तो ज़रूर लिखिए। ठीक है। नमस्ते।